रहना सेना मारी थिंक से तिलागे से नीट बट छोड़े हाई एंडेड से। और अपना ट्रैक्टर रेडी है एकदम टाली वाली सेट करके, ठीक है। अब हम लोग निकल रहे हैं खेत पे, तो चलो खेत पे मिलते हैं, दिखाते हैं। हार्वेस्टर लगने वाला है, खेत कटेगा। ये लो सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग लग गया अपना। ਕਹਿੰਦੀ ਨੀ ਰਕਾਨੇ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਬਲਦਾ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਕਦੇ ਰੀਸ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੇਗੀ हम देसी बालक। राम राम गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे एक और नए ब्लॉग के साथ। तो भाई आप सभी को हमारे तरफ से धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है भाई, कल है दिवाली और भाई क्या हुआ सीन ना अपने साथ, 2 दिन पहले से मतलब कल से बहुत ज़्यादा तबीयत खराब है हमारी, ठीक है, देख सकते हैं। तो चलो दिखाता हूँ भाई, बाहर काम हो रहा है अपने घर के, एक बार ही चेक कराता हूँ। देखो छुपके से दिखाऊँ अपना बात, देखो देखो देखो। बात क्या है ना भाई, मुझे आज कोई पूछने वाला नहीं है, ठीक है, क्योंकि भाई तबीयत ख़राब है, सबको पता है। इसकी वजह से कोई मुझे बुलाया नहीं है और मैं आराम से आकर छत पे बैठा हूँ, धूप का आनंद ले रहा था। अभी फ़िलहाल थोड़ा बहुत ठीक है। देखो कल दिवाली है भाई, कल तक तबीयत ठीक हो जाती है या नहीं, पड़ाका वड़ाका बम भड़ाका फोड़ना है, तो चलो देखते हैं क्या होता है। अभी फ़िलहाल अभी थोड़ा बहुत हाँ महसूस हो रहा है कि थोड़ा ठीक हूँ मैं। तो चलो अभी नहा वहा के आप लोगों से फिर बाद में मिलता हूँ दोपहर के टाइम, ठीक है। हाँ तो गाइस मैं निकल रहा हूँ अमित भाई के पास, क्योंकि मैंने जो कल के वीडियो में बताया था कि भाई कहीं जाने वाला है, तो फाइनली वो निकलने वाला है। तो मैं जा रहा हूँ उसके पास, उसको वहाँ से लेके रुद्रपुर पहले जाता हूँ, फिर जो भी प्लानिंग होती है देखते हैं, क्योंकि उसका गोरखपुर से ट्रेन है, ठीक है। तो देखो क्या सीन होता है, बस से जाता है या फिर बाइक से, अभी कोई कंफर्म नहीं है। पहले रुद्रपुर हम लोग चलते हैं, फिर मिलते हैं, बताते हैं। तो चलो गाइस चलते हैं। ये रही हमारी बाइक की चाबी यहाँ पे, और हमारी बाइक इधर खड़ी है, तो मैं इसको निकालता हूँ, पहले धूल मिट्टी लगाया साफ़ कर लेता हूँ भाई, उसके बाद निकलता हूँ, फिर जाता हूँ अमित भाई के पास। तब तक के लिए देखो चल के वहाँ पे डायरेक्ट आप लोगों से मिलता हूँ। तो भाई फ़िलहाल हम लोग कहाँ पे हैं, बस स्टैंड रुद्रपुर के, और अपना भाई निकल रहा है, अब यहीं से बस पकड़ के जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम जा नहीं सकते वहाँ तक। तो मिलेंगे अब भाई से 1 महीने बाद पूरे। प्रॉब्लम क्या है ना, 1 महीने तक भाई फ़िलहाल गए होते भाई के साथ, लेकिन काम है अपना घर पे भी, खेत वेत कटवाना है, इसकी वजह से नहीं जा पा रहा। तो यहीं तक छोड़ेंगे रुद्रपुर बस स्टैंड पे, उसके बाद हम निकल जाएंगे अपने घर के लिए। तो ये रही हमारी बाइक सामने खड़ी है और हम चलते हैं। चले भाई, फ़ोन करना पहुँच के, ठीक ना, चलो। चल नई शुरुआत कर, भूल के जो हो गया हाथ। तो गाइस हम आ गए अपने घर पे, ठीक है। फ़िलहाल ट्रैक्टर पे बैठे हैं, अब लेके निकल रहे हैं ट्रैक्टर। भाई क्या करें, किसान के घर पैदा होने का मतलब यही है कि कहीं भी जाओ आके किसानी करो भाई। तो फ़िलहाल फिर चल रहे हैं, अब हार्वेस्टर लगने वाला है खेत में, दूसरे वाले खेत में, तो इसके लिए चल रहे हैं ट्रैक्टर लेके, टाली लेके आएंगे, फिर उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं। तो चलिए चलते हैं, पहले इसको थोड़ा सा साफ़ कर ले, धूल मिट्टी जम गया है, उसके बाद निकल रहे हैं फिर। ओके, ये है हमारा सोनालिका टाइगर। तेल डला है भाई, डीजल 200 रुपये, ठीक है। बात ये है कि टंकी में तेल बहुत, अरे मत चालू में कर, हाँ औकात नहीं बना टंकी में तेल बा, ठीक बा, मिलल तो डरा लिया बाबू, ठीक बा, धान ढोल तो डरा लेता है। हाँ तो भाई 200 रुपये का डीजल पड़ गया है ट्रैक्टर में। कितना लीटर मिला है, 2.28। हाँ तो गाइस सीधे शाम के 3:30 हो चुके हैं और अपना ट्रैक्टर रेडी है एकदम टाली वाली सेट करके, ठीक है। अब हम लोग निकल रहे हैं खेत पे, तो चलो खेत पे मिलते हैं, दिखाते हैं। हार्वेस्टर लगने वाला है, खेत कटेगा। ये लो सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग लग गया अपना।
गाइस आ चुके हैं हम अपने खेत के पास। ट्रैक्टर अपना पीछे खड़ा है और ये हमें खेत में जाने के लिए इसको हटाना पड़ेगा, जो कि पहले से मतलब हाथ से कटा हुआ धान है। तो भाई हमारे 3 भाई लग चुके हैं इसको हटाने के लिए। मैं भी हूँ, लेकिन वीडियो बनाने के बाद हटाऊंगा। ठीक है गाइस, तो देख सकते हैं दूरी काफ़ी दूरी चाहिए, ठीक ना, ताकि हमारा ट्रैक्टर और हार्वेस्टर जब आए तो दोनों आसानी से निकल के आ जाए। ठीक है, अब यहाँ पे काम होने के बाद घर के बगल में खाने को मिलेगा न्योता। ठीक है भाई, क्योंकि घर के बगल में है उनका लिंटर लग रहा है, सॉरी छत लग रहा है, भोजपुरी भाषा में लिंटर बोल दिया जाता है उसको। घर का छत लग रहा है तो उसको पनीरो है गाइस। जल्दी पहले हटाओ पहले। हाँ तो गाइस ये रहा हार्वेस्टर अपने खेत पे आ चुका है। ठीक है, सामने वाला खेत है अपना, कटने वाला है अब। ठीक, चलो गाइस चलते हैं अब वहाँ पे कटवाते हैं, उसके बाद फिर मिलते हैं। ये रहा हार्वेस्टर, धीरे धीरे कदमों से अपने आ रहा है हमारे खेत के तरफ। तो गाइस देख सकते हो धान अपना कट के निकल रहा है, जल्दी से दिखाओ। तो भाई हार्वेस्टर का जो टैंक होता है वो फुल हो चुका था, इसकी वजह से सायरन बजने लगा उसका, तो एक टाली निकल गया है। देख सकते हैं इतना है धान, अभी पूरा कट रहा है। पूरा कटने के बाद फिर टाली में लोड करेंगे, फिर लेके अपना ट्रैक्टर निकलेंगे हम घर के लिए। और तब तक इसको हम मतलब घर पे गिरा के आ जाएंगे। तो सामने वाला अभी बचा हुआ है, ठीक, तो उसको भी पूरा कटवाना है। तो आज लगभग शाम तक पूरा कम्प्लीटली कट जाएगा। तो चलो थोड़ी देर के बाद आप लोगों से मिलते हैं। जय सेना मारी थिंक से लागे से नीट बट छोड़े हाई। वाह वाह वाह, ਹੋਏ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਕਹਿੰਦੀ ਨੀ ਰਕਾਨੇ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਬਲਦਾ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਕਦੇ। चलो जाएगा। तो भाई ये एक टाली हम लोग धान निकाल चुके हैं, फिर चलते हैं खेत पे। अभी देखते हैं, लगभग 2 टाली जाना पड़ेगा हमको। ठीक है, बने रहो वीडियो में। चोरी जारी करूँ ना बाबू, मुँह च भला कह रही है तू। तो गाइस शाम के 6 बजने वाले हैं अभी, फिलहाल 5:45 वगैरह हो रहा है, कुछ ऐसे कुछ। ठीक है, और हम लोग आ चुके हैं अपने घर पे। देख सकते हैं टाली लेके अपना, ये रहा हमारा सोनालिका। और देख सकते हैं जो इस टाइम कट के आया है धान यहाँ पे है, और एक टाली नीचे गिरा दिया गया है। ठीक, और इसको हम लोग क्या करेंगे, इकट्ठा करके इसे तिरपाल से फिर इसको ढक देना है तिरपाल से, ताकि शीत वगैरह गिर रहा है ना आपको ऐसा, तो इसकी वजह से नुकसान ना हो, भीगे ना। तो इसको भी अभी ये करना है। तो फिर सामने वाला भी इतना धान बचा हुआ है अभी। ठीक है, इसको भी, और उसके बाद तब तक ये थोड़ा सा अपना काम है, इसको सबमिट करते हैं, फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए आज इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलो। ठीक है, बाय बाय, राधे राधे, जय हिंद।